बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दिल्ली की चटखारे में आप सबको खुश आमदीद करती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह से आज हम बना रहे हैं अदरक वाली चाय। इसके लिए मैंने एक इलायची ली है, छोटी इलायची। 1 चम्मच मैंने चीनी ली है, 1 कप पानी, आधा कप दूध, 2 चम्मच के बराबर होगी अदरक ली है मैंने, आधा चम्मच मैंने चाय की पत्ती ली है। चूल्हा जला लिया है मैंने, भगोना रखा है। ये मैं इसमें 1 कप पानी डाल रही हूँ। पानी को बॉयल होने रख रही हूँ और ये अदरक को मैं कूट रही हूँ। देखिए पानी में उबाल आ गया है। ये देखिए मैंने अदरक को कूट लिया है, मैं इसमें डाल रही हूँ। दो मिनट पकाएंगे अदरक को पानी में। अदरक पक गई है 2 मिनट पानी में। 1 से 2 मिनट पकानी है हमें। और अब मैं इसमें डाल दूँ चाय पत्ती। उसको भी हम 2 मिनट पकाएंगे। देखिए 2 मिनट पत्ती पक गई है और अब मैं इसमें इलायची डाल रही हूँ। देखिए मैंने इलायची को भी कूट लिया है। 1 मिनट पकाएंगे इलायची को हम। 1 मिनट इलायची पक गई और अब मैं इसमें दूध डाल रही हूँ। आप लोग प्लीज़ मेरी वीडियोस को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मुझे आप सबके साथ और प्यार की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और प्लीज़ जो नए देखने वाले हैं मेरी वीडियोस को, वो बेल आइकन के बटन को प्रेस करना मत भूलें। उससे मेरी हर नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचेगा। चीनी डाल रही हूँ, आप लोग अपने हिसाब से डालिएगा चीनी। 2 मिनट पकाएंगे अदरक वाली चाय को। अदरक वाली चाय रेडी हो गई है। अब मैं इसको निकाल रही हूँ कपों में। चूल्हा बंद कर रही हूँ। माशाल्लाह से अदरक वाली चाय रेडी हो गई है। आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। प्लीज़ मेरी वीडियोस को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मुझे आप सबके साथ और प्यार की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अल्लाह हाफ़िज़।